आपका पहला सवाल है, गुलाबी रंग का दूध किस जानवर से पाया जाता है? सही उत्तर है दरियाई घोड़ा। आपका दूसरा सवाल है, मनुष्यों से ज्यादा भेड़ की आबादी किस देश में पाई जाती है? दोस्तों, इस सवाल का उत्तर आप लोग कमेंट करके बताओ, और अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। सही उत्तर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, आप वहां से देख सकते हो।